अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत से? ठीक ठाक। सबसे पहले तो फिर आपको मैं रिक्वेस्ट करूँगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, बेल के आइकन को क्लिक करें ताकि आपको वक्तन फ़वक्तन तमाम वीडियो वक्त पे मिलती रहें। इन सीक्वेंस में हम चल रहे थे जी, तो ये एक एसिफल सिरप बच्चों के लिए, खांसी के लिए, सीने के जगरन के लिए बहुत अच्छी मेडिसन। ये भी मुख्तलिफ़ बच्चों में मुख्तलिफ़ डोज़ हाफ टेबल स्पून से लेके 1 और 2 तक चली जाती है। कमेंट्स में याद रखिएगा। इसके अलावा कोई मालूमात लेनी हो तो आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो मुस्तहिक लोग हैं उन तक ये वीडियो पहुंच सके और वो एक्स्ट्रा खर्चे से बच सकें, क्योंकि ये भी एक सदका जारिया है। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। थैंक यू सो मच।